खसरी गली हाथ पूरा छिड़ी गला देखी पारे कौन अवस्था चकी खेलती मान तो हेलो भाई ओ भौणी मैंने आज देखिपे मो सांगर अच्छी बुलेटा जो लगेबार अच्छी यही जिनसटा एटा लगेवा देखा केमती साउंड आसूसी एक्चुअली आज भाविली यहाँ बहुत दिन रु थिला बहुत हेवी वेट अच्छी बहुत दिन रु थिला आगुरी थोड़े लगाई किंतु खुली दिया कहीं पुलिस ए फाइन पकाए जानी आप समस्ते तो आज जस्ट ट्राई पाई आपण मानक देखापी यहाँ लगेवा देखिए केमती साउंड आसी एक्चुअली अच्छी 3टा नोट अच्छी ये 3टार ही लगेले सेटा हो तो बस मुझे लगौची तापर हूँ गोटे टेस्ट राइड जावा देखिए केमती साउंड आसी तो यही 2टा रेंज अच्छी स्लाई रेंज गोटे गोटे नॉर्मल रेंज जोटा 12-10 अच्छी मे भी मत लगुच ये 2टार हो ना आउटे आने पड़ो सबू रेंज अच्छी मो पाखे देखा आगे एटार खोलिया ट्राई करिया मत तो लगुच लग तो एबे बाहरी स्टॉक एग्जॉस्टा एबे इंस्टॉल करिया ओह हालत खराब बहुत गरम देखिपे हाथर किस अवस्था है पूरा अलग प्रकार आगे टाइम लगे ये सेट करियारे यहाँ एक्चुअली हो ना पाखरे लगुन पूरा झाड़ माल अवस्था खराब तो ये गाड़ी स्टार्ट करके देखो केमती साउंड आसले अच्छी गोटे राइड करिया एबे पूरा साउंड पूरा मजा आगे चल देखा के तो एबे ये चेस्ट माउंटा लगे लगे कैमराटा लगे बाइकटा चल आसवा केमती लगुच साउंडटा केमती देखिए आबे हूँ से हेलमेट लगे ना हेलमेट माइक लगी थाए एक्सटर्नल माइक तो भल साउंड आसे देखिए एटार केमती साउंड आस साउंड पूरा जबरदस्त आसु साउंड एक्चुअली चेस्ट माउंट एक्चुअली आणुनी हाथ से गोटे आम पिंडारे खसरी गली हाथ पूरा छिड़ी गला देखी पारे कौन अवस्था है साइलेंसर खाली जहाँ मजा आसवा छड़ा गोटे आउ कि तार इम्प्रूवमेंट नाई एटा आम गाँव रही पिला माने चकी स्पेशलिस्ट चकी वाला पिला सब चकी खेलती मान सब पूरा अवस्था खराब
तो भिडियोटी केमिति लागिला जणेबे आ जदि भल लागिला सब्सक्राइब भी करदेबे चैनल टी को एमिति नुआ नुआ वीडियो इनफॉर्मेटिव वीडियो आगु को भी बहुत आसीबो टिल देन टेक केयर बाय बाय जय जगन्नाथ।